नमस्कार दर्शकों, मैं डॉक्टर निधि तिवारी। ऐसी बहुत सारी बीमारियां होती थी, समस्याएं होती थी जो कि मोस्टली जो लोग जिंदगी अपनी जी चुके हैं, बूढ़े बुजुर्ग लोगों में सुनने में आती थी। लेकिन आजकल वही समस्याएं यंग एज के लोगों में इफेक्ट कर रही हैं। आजकल 20-25 साल के लोग उससे इन्वॉल्व होते जा रहे हैं। ऐसा क्यों? तो आज हम ऐसी ही एक समस्या के बारे में बात करने वाले हैं जो कि बहुत अपने पैर पसारता जा रहा है। लोग खुल के इसके बारे में बात नहीं करते, या जो बात करते हैं उनको मेंटली डिस्टर्ब समझा जाता है। तो ऐसी एक समस्या है, वो है कानों से आवाज आना। कानों में पूरे टाइम या सोते टाइम मोस्टली जब आसपास की आवाजें कम हो जाती हैं, तब यह समस्या ज़्यादा देखने को मिलती है। कानों में जैसे पंखे की आवाज़ होती है उस तरह की आवाज़ आना, जैसे भंवरे की भन-भन की आवाज़ होती है वो आवाज़ आना, या फिर ऐसा लगना कि कुछ वाइब्रेट हो रहा है कान के अंदर। तो यह समस्या आखिर है क्या और क्यों होती है, और इसे हम योग के द्वारा कैसे खत्म कर सकते हैं? तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे। सारी जानकारी मैं आपको देने वाली हूँ, तो इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिए। तो सबसे पहले तो ये कि ये समस्या मोस्टली हो क्यों रही है। तो खास तौर पे अभी हमने जो कोविड के 3-4 साल देखे हैं, उससे अगर हम रिलेट करें, तो जिन लोगों को कोविड हुआ था, या तो बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी बनी रहती है, या बार बार रिपीट होती रहती है, तो ऐसे लोगों में देखा गया कि साइनस इन्फेक्शन हुआ था। तो अगर आपको भी बार बार सर्दी जुकाम हुआ है या कोविड हुआ था, तो आपके कान में कभी दर्द बना रहता था, तो मे बी अंदर कोई इन्फेक्शन है जिसकी वजह से कान में यह सनसनाहट की आवाज़ आ सकती है। दूसरी समस्या, या तो आपके जो कान के अंदर के पर्दे हैं वह थोड़े बहुत डैमेज हो गए हों। जब हम बहुत ज़्यादा साउंड में कोई आवाज़ सुनते हैं, बहुत तेज़ आवाज़ के कोई गाने सुनते हैं या बहुत तेज़ आवाज़ आती है, तब ऐसी समस्या हो जाती है। उसके बाद भी कानों से आवाज़ आने लगती है। और तीसरी जो सबसे इम्पॉर्टेंट इसकी वजह है, वह है तनाव। आजकल लोग बहुत ही तनावपूर्ण ज़िंदगी जीते हैं, हमारी लाइफ़स्टाइल बहुत ही बदल गई है, तो उसकी वजह से भी कानों से आवाज़ आने लगती है। एक समस्या यह भी है कि हमारे दाँत, अगर दाँतों में दर्द बना है, ख़ास तौर पे हमारी जो अक्कल डाँड होती है, जिसे हम आखिरी की जो 8वें नंबर की जो दाँत होती है, वह जब आती है और या फँस जाती है, उसमें इन्फेक्शन हो जाता है और वो बहुत टाइम तक बना रहता है, तब भी हमारे इस एरिया में दर्द बना रहता है। उसकी वजह से भी कानों में आवाज़ आ सकती है। तो यह कुछ मुख्य समस्याएँ थी। तो अगर देखा जाए तो कान से आवाज़ आना कोई बीमारी नहीं है, यह एक लक्षण है, एक समस्या है। बाकी बीमारियों का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अच्छा, तो हमें यह बीमारी हो रही है जिसकी वजह से हमारे कानों में आवाज़ आ रही है। तो अगर किसी का थायराइड हार्मोनल लेवल बढ़ रहा है या घट रहा है, या थायराइड है, शुगर है, ऐसे लोगों को भी कान से आवाज़ आ सकती है। खास तौर पे जो लोग नींद पूरी तरह से नहीं लेते, नींद नहीं लेते हैं, सोते नहीं हैं, उनको भी ये समस्या बहुत जल्दी देखने को मिल रही है। तो इसे हम कैसे दूर कर सकते हैं? क्योंकि इसके लिए कोई दवाई तो बनी नहीं है, तो हमें आखिरकार योग का ही सहारा लेना पड़ेगा। तो मैं आपको आज बहुत ही सिंपल सी एक क्रिया बताऊँगी। आपको रोज़ उस क्रिया को कम से कम 15 से 20 मिनट करना है, सुबह और शाम को। आप सोने के पहले भी वो क्रिया कर सकते हैं। आप देखेंगे 10-15 दिन के अंदर ही धीरे-धीरे यह समस्या आपसे दूर होने लगेगी और आप बहुत अच्छे से सोने लगेंगे, आपको अच्छी नींद आएगी और आपके कान से आने वाली आवाज़ पूरी तरह से बंद हो जाएगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है? आप किसी भी आसन में बैठ जाइए, सुखासन में बैठ सकते हैं तो सुखासन में बैठ जाइए। अगर आप पद्मासन में बैठना चाहें तो आप पद्मासन में बैठ जाइए। मैं पद्मासन में बैठ रही हूँ। उसके बाद आपको गहरी लंबी सांस लेनी है और इस तरह से अपनी नाक को बंद करना है और कान से अपनी आवाज को बाहर निकाला, हवा जो है उसको बाहर निकालनी है। मोस्टली हम नाक से ही सांस लेते हैं, नाक से सांस छोड़ते हैं, लेकिन इस क्रिया में आपको गहरी लंबी सांस लेनी है। नाक से सांस को रोकना है, आंतरिक कुंभक करना है और फिर धीरे धीरे कान से हवा को छोड़ना है, जिससे कि हमारे जो कान के अंदर जो समस्या हो रही है वो थोड़ा थोड़ा सॉल्व हो, वाइब्रेशंस हो, ताकि हमारे अंदर आने वाली जो आवाज़ है वो कम हो जाए। तो गहरी लंबी सांस लेंगे, नाक को बंद करेंगे,
तो यह एक राउंड हुआ। इस तरह से आपको 3 से 5 बार से स्टार्ट करना है और कम से कम 10 बार आप इसे कर सकते हैं। तो आप यह प्रक्रिया करिए, फिर देखिए 10 से 15 दिन में आप बहुत ही हेल्दी अपने आप को महसूस करेंगे। दूसरा है ब्राह्मणी प्राणायाम। आप ब्राह्मणी प्राणायाम से भी इस समस्या को दूर कर सकते हैं। इसके लिए आप दोनों कानों को इस तरह से बंद करिए, अपनी उंगलियों को आंखों पर रखिए, गहरी लंबी सांस लेंगे और सांस नाक से छोड़ते हुए भंवरे की आवाज निकालेंगे। फिर धीरे धीरे हाथों को इस तरह से रख देंगे और आंखों पे लगाएंगे और आंखों को खोलेंगे। तो यह प्रक्रिया भी आपको 3 से 5 बार से स्टार्ट करनी है। और फिर जो मैंने पहले बताए और ये वाली, ये दोनों हमें कम से कम 10 से 15 मिनट अभ्यास करना है रोज़। सुबह आप खाली पेट सूर्य उदय के अगर पहले करते हैं तो बहुत इफेक्टिव है। शाम को आप सूर्यास्त के पहले कर सकते हैं। और अगर आपकी समस्या बड़ी हुई है, अगर आपको ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो आप सोने के पहले भी यह प्राणायाम कर सकते हैं। नमस्कार।